सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, जब आप काइनमास्टर से वीडियो एडिटिंग करते हैं तो आपका जो वीडियो का जो लास्ट का साउंड है वो स्लो हो जाता है। फ्रेंड्स, आप जब भी वीडियो एडिटिंग करते हैं तो आपका जो वीडियो का जो 3 या 4 सेकंड का जो लास्ट वाला पार्ट है उसमें आप देखते हैं कि आपका जो वीडियो का वॉइस है वो स्लो हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने इस प्रॉब्लम को किस तरह से ठीक कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपकी जो लास्ट का जो वीडियो में जो साउंड स्लो हो जाता है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इसके लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। इससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको अपनी जो काइनमास्टर में वीडियो एडिटिंग करते हैं उसको ओपन कर लेना है। उसको ओपन कर लेंगे और वीडियो को ओपन करने के बाद आपको लास्ट में चले आना है। लास्ट में जब आएंगे तो यहाँ पे आप देखते हैं, जब वीडियो को प्ले करते हैं तो यहाँ पे जो आपका जो वॉइस है वो स्लो हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इसको कैसी तरह ठीक करना है, आपको साइड में सेटिंग का बटन दिख रहा होगा, एक सेटिंग जैसा ही आइकन दिखता है, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पे आपको सबसे नीचे की ओर आ जाना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ऑडियो फेड आउट एंड ऑफ प्रोजेक्ट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा 3.25 सेकेंड पर सिलेक्ट है। तो जैसे ही मेरी 3.25 सेकेंड पर जाएगी तो वहाँ से जो मेरा वॉइस है धीमे धीमे स्लो होना शुरू हो जाएगा। तो अगर इसको हम इस तरह से कम कर देंगे और इसको ऑफ कर देंगे, इसको ऑफ करने के बाद अब क्या होगा, जो आपकी जो वीडियो का वॉइस है स्लो नहीं होगा, आपका जो वॉइस जैसा है वैसा का वैसा आपका लास्ट तक वीडियो चलेगा। तो यहाँ से आपको यस कर देना। यस करेंगे तो आप चेक कर सकते हैं अपनी वीडियो को, आपकी जो वीडियो का वॉइस है अब कम नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप जो अपनी वीडियो का जो वॉइस जो धीमा हो जाता है उसको इस तरह से ठीक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।